इट्स यम्मी। यू लाइक मैंगोज ना? क्योंकि मैं एक गलती कर देती हूँ एंड देन एवरीवन इज लाइक हो यू मेरा बूबू। Everybody, I'm back with my new YouTube video. I hope कि आप सबके हाल चाल, तबीयत, गर्मी से हम सबकी हालतें ख़राब होती जा रही हैं। इनफैक्ट अभी मैं शूट पे गई थी तो शूट पे क्या हो रहा था कि हमारे ज़्यादातर एक्टर्स, नाम नहीं लूँगी मैं उन लोगों का, हम बाकायदा ज़मीनों पे बैठे हुए थे और हम ऐसा लग रहा था कि यार हमें क्या हो गया है। टेम्परेचर 38-40 पे पहुंच रहा था एंड वी वर जस्ट लाइंग डाउन ऑन द फ्लोर। ज़मीनों पे हम लेटे हुए हैं, पंखों के नीचे बैठे हुए, कुछ अजीब सा कुछ सीन हुआ था। और उसके बाद जाके हमें एहसास हुआ कि क्योंकि हमारी किचन वाली वीडियोस इतनी ज़्यादा पसंद की जाती हैं, तो हम सब सोच रहे थे कि यार क्या करना है यूट्यूब वीडियो में। समझ लाई कि यार हमें आम, जिसको हम कहते हैं कि सारे फलों का बादशाह, जिसको हम कहते हैं, क्या वो एक बादशाह कहते हैं ना, कि उसको कोई वो नहीं है, मतलब लाइक बादशाह फल टाइप कुछ होना चाहिए। नहीं, मैं क्या कह रही हूँ, बादशाह फल के ऊपर आज हम वीडियो करने वाले हैं बिकॉज ये ऐसा फ्रूट है जिसको हम कहते हैं किंग ऑफ ऑल फ्रूट्स। और ये गर्मियों के मौसम में आता है, गर्मी जो हमसे बर्दाश्त नहीं हो पा रही होती, और जब हम गर्मियों के मौसम में इस मैंगो, हाँ हम मैंगो के ऊपर वीडियो करें, मैंगो शेक जब हम पीते हैं तो हमें एक अच्छा सूदिंग एहसास होता है, हमें अपनी ज़िंदगी अच्छी लगने लग जाती है। हम कहते हैं वाह ज़िंदगी कितनी अच्छी, सब कुछ कितना ठंडा ठंडा सा है। सो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम बनाएंगे मैंगो शेक। और बेसिकली वैसे सिखाने की ज़रूरत है तो नहीं, लेकिन क्योंकि आई नो लॉट ऑफ थिंग्स इन द किचन के किस तरह से होती हैं, बट देयर लॉट ऑफ थिंग्स जिनका मुझे नहीं पता है। सो हमने सोचा था कि मैंगो के हम क्यूब्स काट के रख दें, लेकिन फिर हमने डिसाइड किया कि नहीं, इस वीडियो को मज़ीद चैलेंजिंग होना चाहिए और मैंगो के हम क्यूब्स, उसका पूरा छिलका भी पूरा हम इसको पील ऑफ करेंगे और उसके साथ क्यूब्स भी मैं खुद जो है वो कट करके आप सबको दिखाऊंगी। सो मैंगो शेक आज हम बनाए हैं। ग्राइंडर हमारे पास है, दूध हमारे पास है, चीनी हमारे पास है, आइस क्यूब्स हमारे पास है और ऑब्वियसली मैंगो की तो ज़रूरत आपको पड़ेगी ही पड़ेगी। और तो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। मैंगो एक किस्म का नहीं होता है। हम हमेशा कहते हैं कि ओह हाँ मैंगो जो है ना वो मुझे मैंगो खाना है, लेकिन मैंगो में भी बहुत सारी किस्में होती हैं और ऐसी ऐसी किस्में मैंने जो निकाली जब हम उसको पेपर पे लेकर आ रहे थे तो मैंने कहा यार इतने सारे नाम है और ऐसे ऐसे नाम है, क्या बोलते हो क्या। सो कुछ मैंगो के नाम मैं आपको बताना चाहूँगी। चौसा आम, लंगड़ा, नीलम, रानी फूल, सिंधड़ी, देसी बादशाह, देसरी, दसरी, अलमास और अम्माल करके भी है। सो अगर मैंने किसी का नाम गलत प्रोनाउंस कर दिया, आई एम रियली सॉरी। उसके अलावा मैंगो के बहुत सारे फ़वाइद हैं एंड ऑब्वियसली एक बात है कि अल्लाह ताला ने जो चीज़ नेचुरल दी होती है उसके अंदर फ़वाइद ना हो, ऐसा हो नहीं सकता है। एक्नी को रिड्यूस करता है, हाई अमाउंट ऑफ विटामिन ए एंड सी है इसके अंदर। उसके अलावा आपकी डाइजेशन को ये बहुत ज़्यादा अच्छा करता है क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा है। सो ये आपकी डाइजेशन अच्छी करता है। एंड बहुत सारे लोगों को ये होता है कि यार हमारे ऊपर उम्र आ रही है, हम बड़े हो रहे हैं, तो बेसिकली ऑल राइट जी, बेसिकली ये जो मैंगो है ये आपकी एज को डिफाई करता है, आपकी एज को जितना कंट्रोल कर सकता है करता है। वैसे तो अगर आप अच्छा रूटीन रखें, अच्छा लाइफस्टाइल रखें, सुबह जल्दी उठें, रात में जल्दी सोएं, जो कि हम बिल्कुल भी नहीं करते, वैसे आपकी सेहत बहुत अच्छी हो सकती है। इसी साइंस के लेक्चर के साथ हम बढ़ते हैं मैंगो शेक बनाने की तरफ। सो यस, मैंगो शेक बनाने के लिए सबसे पहले चीज़ आप क्या करेंगे, आप लेंगे आम, हाथ आपके प्रॉपरली वॉश होने चाहिए बिकॉज यू आर अबाउट टू कट एवरीथिंग। सो मैं 2 मैंगोज हैं जो कि मैं पील ऑफ करूँगी और इनके क्यूब्स काटूँगी। सो लेट्स सी कि मैं कर सकूँगी नहीं कर सकूँगी। आई थिंक मैं कर लूँगी। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि यूट्यूब की वीडियोस करते करते मैं इन सब के अंदर ना प्रो होने वाली हूँ, सब सारी चीज़ों में फीलिंग आ रही है मुझे। अच्छा, छुरी थोड़ी सी तेज़ आपकी होनी चाहिए सिंस यू आर डूइंग ऑल द छिलका वाला काम। और कोशिश कीजिए छिलका बहुत तमीज़ से उतारें बिकॉज़ इसके अंदर फिर आम आ जाता है, वो ज़ाया होता है, तो वो सही नहीं है।
अच्छा, बहुत सारे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप कौन से वाले हैं। आप क्या आम को पूरा अपना मुंह गंदा करके उसके ऊपर आम लगा हुआ होता है, आप इस तरह खाना पसंद करते हैं, या प्रॉपर्ली क्यूब्स में कटा हुआ हो आम में क्यूब्स में प्रॉपर करके आम खाऊंगी? आई एम वन ऑफ दोज पीपल। मैं दोनों तरह की हूँ। अगर मुझे वैसे मुंह अपना पूरे मुंह के ऊपर आम लगा के खाने की आदत हो जाए, मुझे वो भी हो जाती है, और अगर मुझे क्यूब्स में काट के मिल जाए मुझे वो भी सही लगता है। लेकिन ज़्यादा मैं एंजॉय क्यूब्स वाला करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है वो चिपचिप हो जाता है सब कुछ एंड एवरीथिंग, तो मैं उस चिपचिपेपन से बड़ी इरिटेट होती हूँ। हमारे एक बड़ी भरपूर डिस्कशन चल रही है इस वक्त ऑफ स्क्रीन कि ये कौन सा आम है। कोई कह रहा है चौसा आम है, कोई कह रहा है लंगड़ा आम है, कोई कह रहा है कि पता नहीं कौन सा आम है। सो आप लोगों ने मुझे बताना है कि आप लोगों को क्या लग रहा है कि ये कौन सा आम है। एंड काफ़ी सारे आम ऐसे होते हैं, जैसे मैंने अभी कहा कि मुझे क्यूब्स में खाने की आदत है, बहुत सारे आम ऐसे होते हैं जिसको आप क्यूब्स में नहीं काट सकते, वो आपको ऐसे ही खाना पड़ता है। सो या ज़रूर बताइएगा ये कौन सा आम है, कौन सा आम लग रहा है आप सबको। ऑलराइट, सो अब वक्त आ चुका है क्यूब्स काटने का। मैंने अपने घर में अपनी खाला की बेटी को काटते हुए देखा है बहुत दफ़ा व्हेन आई वाज अ किड, सो आई होप कि मैं ये कर सकूं, क्योंकि मैं हमेशा देखे ना बड़ा वो होती थी कि वाह क्यूब में काट लिया, ओ माय गॉड ये कैसे होता है। क्या ओ माय गॉड मेरे सारे क्यूब्स पे चक जाएंगे। मुझे बस सिर्फ ये डर लग रहा है कि मेरी उंगली ना कट जाए, बिकॉज इट्स वेरी स्लाइमी एंड जो छुरी है वो बहुत तेज़ है। अच्छा, मैंने बहुत छोटे क्यूब्स काटे हैं, तो अगर आप लोग का दिल करे तो आप लोग बड़े क्यूब्स भी काट सकते हो। मैं इस वक्त बहुत अच्छा फील कर रही हूँ हमेशा की तरह कि आई हैव डन अ ग्रेट जॉब माशाल्लाह। हम नहीं चाहेंगे कि हमें बहुत ज़्यादा जूस मिल जाए, तो मैं क्या करूँगी कि मैं जो मेरा मैंगो है उसकी जो गुठली है वो मैं ऑफ स्क्रीन आप सबसे छुप के खाऊंगी, बिकॉज अगर इसको हम काटे जाएंगे एवरीथिंग विल बी एक्सट्रीमली पल्पी। सो एक का तो मैंने प्रॉपर कर लिया है, सो और पता नहीं क्यों मेरा दूसरी वाली की गुठली खाने का बहुत दिल कर रहा है। सो इसको हम कर लेते हैं। दूसरा, सारी इन चीज़ों को हमने काट लिया है एंड नाउ हम क्या करेंगे, हम ग्राइंडर में सारी चीज़ें डालना शुरू करेंगे और मैं ऑफ स्क्रीन जल्दी से अपनी गुठली खा लेती हूँ। अच्छा, बहुत सारे लोगों को मैंने बताया कि मैं क्यूब्स में खाना पसंद करती हूँ, सो पता नहीं यार जब ये खाना शुरू किया पता नहीं कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। यहाँ पर शायद क्योंकि मैं बहुत वक्त के बाद जाके खा रही हूँ, अभी शायद इसलिए। आई एम सॉरी अगर आपको बहुत मैं नेस्टी इस वक्त लग रही हूँ, कैंट हेल्प इट। ऑलराइट जी, सब वक्त आ चुका है कि मैं अपने हाथ साफ कर चुकी हूँ, गुठलियाँ हमने हटा दी है, क्यूब्स हमारे पास है, दूध हमारे पास है, आइस क्यूब्स हमारे पास हैं, चीनी हमारे पास है और ग्राइंडर हमारे पास है और बिजली भी हमारे पास है। सो अब हम बनाना शुरू करते हैं मैंगो शेक्स। ऑलराइट, we are gonna put everything in the grinder. तो ये जो बारीक वाले हैं ये हमने बचा लिए हैं, क्योंकि जब हम अपना मैंगो शेक बनाएंगे तो हमें कुछ गार्निशिंग को भी चाहिए। अच्छा, क्योंकि मैंने 2 आम काटे हैं, सो हमें चाहिए होगा 1 कप दूध। सो आई थिंक मोस्ट प्रॉब्ली 1 कप दूध है, लेकिन मैं इससे थोड़ा सा कम डालूंगी बिकॉज मुझे वो उतना ज़्यादा दूध वाला फीलिंग नहीं चाहिए है। आई होप कि इसके अंदर से गिर ना जाए किसी भी तरह से। ऐसा लग रहा है कि कुछ ज़्यादा ना हो जाए। अच्छा, अब हम डालेंगे चीनी। चीनी हर किसी का अपना जायका होता है कि आपको कितनी चीनी चाहिए है। सो मैं आई थिंक 1 चम्मच बहुत है मुझे लग रहा है, और अगर कम पड़ेगी तो ऊपर से डाल सकते हैं, चीनी ऊपर से डाल सकते हैं ना, कोई बात नहीं। खाना बना रहे हैं हम, कोई आई डोंट नो, हम कोई साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट तो कर नहीं रहे, सो वी कैन गो लाइक अ लिटिल लो, अ लिटिल हाई ऑन एवरीथिंग। अब हम डालेंगे आइस क्यूब्स।
आइस क्यूब्स आई थिंक आई गो विद 1s and 2s, 2 आई थिंक बहुत हैं। तो हम क्या करेंगे, अब टाइम आ चुका है इसको ब्लेंड करने का। आई एम सो एक्साइटेड। मैं एक बड़े मज़े की बात बता रही हूँ, बचपन में जब भी मैं करती थी, मैं क्या करती थी, मैं इसको ऑन करती थी, अपना हाथ हटा के चेक करती थी कि ढकना ऊपर तो नहीं आ रहा है, तभी भी जरा चेक करते हैं ऐसा हो तो नहीं रहा है। सो वील चेक कि हमारा ये जो मैंगो शेक है कहाँ तक पहुँचा है। वाह, बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, बहुत ज़बरदस्त इस वक्त महसूस भी हो रहा है। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे फीलिंग आ रही है कि हमें क्यूब ज़रा ज़्यादा डाल देनी चाहिए ताकि ठंडा ठंडा लगे, लेकिन फिर ऐसा ना कि इसमें पानी ज़्यादा फील होने लग जाए। पता नहीं भाई, अल्लाह मालिक है। अब ये खा पी के पता लगेगा क्या बनकर आया है। मैं चेक कर लूँ ये आइस क्यूब सारी ब्लेंड हो भी गई या नहीं हुई है। हाँ, सब कुछ ब्लेंड हो चुका है, खुशबू ज़बरदस्त किस्म की आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे कि अब हम आपको इसके लिए सर्व करेंगे, आप सबको दिखाएंगे कि सर्व किया गया है, और इसको मैं खुद ही पीऊँगी भी और खुद ही बताऊँगी कि कितना अच्छा बना है, और फिर एक आध लोगों से चेक करवा लेंगे कि कैसा बना है। तो जल्दी से हम ग्लास लेकर आते हैं और सर्व करते हैं। ऑलराइट, हमारे पास 2 ग्लास आ चुके हैं। एक ग्लास जो मेरी टीम के लिए है वो ज़रा चख के बताएंगे कि कैसा बना, और दूसरा ग्लास मेरे लिए है क्योंकि मैंने भी पीना, इतनी मेहनत की है, मैंने पूरा छिलका उसका मैंने निकाला है। सो नहीं ऐसे नहीं कहते, लेकिन यार मेहनत वाकई है, बिकॉज सच पूछूं तो मैं छिलका काट काट के बोर हो गई, नहीं कब ख़त्म होगा भाई। वाओ, एग्जैक्ट तो खैर मैं नहीं बोलूँगी, लेकिन ओह हाँ, लेकिन तकरीबन 2 लोगों का ही बना है, थोड़ा सा इसमें इतना सा रहता है, तो उसका भी हम कुछ कर ही लेंगे। बढ़िया, वो वक्त आ चुके। सबसे पहले मैं चख के ट्राई करूंगी कि ये लोग मुझे झूठ ना बोलें। एक सेकेंड। आई लाइक इट, अच्छा बना है, सूदिंग है। मेरी तरफ से बिल्कुल ओके। अब मैं अपनी जरा टीम के रिव्यूज सुन के आपको बताती हूँ। राहिल, ये राहिल ने कहा है बहुत जबरदस्त। अच्छा बॉय आप पिए, मुझे बॉय का, अपनी टीम के नए लड़के का मुझे नाम नहीं पता, उन्होंने कैप पहनी हुई है बॉय के नाम की। सैफ कैसा है? अच्छा, अब बारी है माही की। थैंक यू। अब बारी है फरहान की। फरहान ने बोला यमी। मुनव्वर भाई आपकी बारी, पर अर्शद भाई आपकी बारी है। कैसे, अच्छा बना है? अच्छा, अब अर्शद भाई की बारी है। अच्छा बना है, चलिए जी, जबरदस्त। मेरा जो चैलेंज है वो पूरा मुकम्मल हो चुका है। अर्शद भाई आप पी सकते हैं क्योंकि सबसे आखिर में आप ही के हाथ में है। अच्छा, अर्शद भाई ने बहुत उससे कहा कि ये जो जूस है ना शुगर फ्री वाले लोग भी पी सकते हैं, लेकिन मैंने कहा मैंने इसमें चीनी डाल दी, लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं, लेकिन लग ऐसा रहा है कि चीनी नहीं डाली है, लेकिन आई शुगर फ्री वाले लोग जिनको शुगर है वो बिल्कुल भी ये ना पिए, धोखे के साथ भी उनको ये ना पिलाया जाए। बट येस, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस टुडे। हम सब ने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया मैंगो शेक बनाना, और जब भी किचन की चीज़ें होती हैं मुझे हमेशा लगता है कि यार मैं गलती आज कर जाऊंगी, फिर से कुछ गलती हो जाएगी, कुछ नहीं हो पाएगा मुझसे, या कैसे, कहीं ना कहीं मुझे डर एक रहता है कि कुछ गलत ना हो जाए किचन में। बट अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जितना जा रही हूँ मैं बहुत अच्छी जा रही हूँ। आई थिंक कि इंशाल्लाह जो काफ़ी सारे लोगों की ख्वाहिश है कि आप निहारी बनाएं यूट्यूब वीडियो पे, सो इंशाल्लाह 2 से 3 महीने में हम वो भी कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप सबको मैंगो खाना किस तरह से पसंद है, और कौन सा मैंगो आपका फेवरेट मैंगो है। शेक पीना पसंद है, क्यूब्स में खाना पसंद है, वैसे खाना पसंद है, ऐसे खाना पसंद है। कमेंट करना नहीं भूलिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो हमें करना नहीं भूलिएगा, वहाँ पे जाके भी अपना फीडबैक दीजिएगा, और स्नैपचैट पे भी हमें फॉलो करना नहीं भूलिएगा। रखिएगा अपना बहुत बहुत ख्याल। दिस इज मी हिना अल्ताफ साइनिंग आउट। डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन।